सभापति जी हमें गर्व है कि भारत आज दुनिया का सबसे बड़ा लोकतंत्र है क्योंकि जब भारत आजाद हुआ तो बहुत से जो विकसित देशों के लोग थे रामचंद्र गोहा ने भी अपनी किताब इंडिया आफ्टर गांधी में लिखा है उनका कहना था कि भारत कभी भी एक साथ नहीं रह सकता लेकिन हम अनेकता में एकता में विश्वास रखते हैं और हमें गर्व है कि आज इतने सालों के बाद भी भारत एक सौ तो चालीस करोड़ लोग एक झंडे के नीचे इकट्ठे हैं लेकिन सभापति जे विश्वास देश के लोगों का ऐसे नहीं बना इससे बनने के लिए सालों लग गए और वो विश्वास इलेक्टोरल सिस्टम पर है इसीलिए विश्वास बना लेकिन पिछले कुछ समय से देश के लोगों का इलेक्टोरल सिस्टम से विश्वास उठता जा रहा है आज सवाल सिर्फ एसआईआर पे नहीं है आज देश के लोगों के मनों में कितने सवाल है सबसे बड़ा सवाल तो के जी हमारा वोट कहीं चोरी तो नहीं हो रहा वो तो चलो सिर्फ एक सवालिया चिन्ह है चोरी हो रहा नहीं हो रहा वो बात की बात है लेकिन सभापति जी उसका क्या जो लोगों की आंखों के सामने उनका मैंडेट चोरी हो रहा है मैंडेट चोरी नहीं मैं कहूंगा कि मैंडेट पे डाका डाला जा रहा है कर्नाटक से शुरू हुई आप पिछले 10 साल का बीजेपी का उठा के दिख लीजिए कर्नाटका में पहले सरकार तोड़ के बनाई गई उसके बाद नॉर्थ ईस्ट तक कितने अरुणाचल प्रदेश में तो कांग्रेस की 47 सीटी 60 में वहां पर भी अपने सरकार तोड़ दी महाराष्ट्र में तो दो बार तोड़ दी और देखिए क्या उन देश प्रदेशों के लोगों के साथ ये धोखा नहीं बेइंसाफी नहीं जिन्होंने वोट डाला कहीं और, और सरकार बन गई इन लोगों की सभापति जी आज देश के लोगों का विश्वास लोकतंत्र से उठता जा रहा है और जे कोई लोग ऐसे नहीं कि अपनी मर्जी के साथ बीजेपी के साथ चले गए उन लोगों को ले जाने के लिए लालच दिए गए और जो लालच से नहीं गए गे, उनके गेस्ट ईडी का सीबीआई का इस्तेमाल किया गया कितनी है मुझे लगता है अगर मैं सारी पढ़ने लगूं तो कम से कम आधा घंटा लग जाए अभी एक जनाब महाराष्ट्र के डिप्टी सीएम है सभापति जी दर्जनों केस डाले गए ईडी की रेड सीबीआई की रेड जब बीजेपी में आ गए, तो सारे केस समाप्त तो के कोई ऐसी जगह नहीं छोड़ी गई जहां रेड नहीं की गई आठ आठ घंटे की पूछताछ की गई और आज दस साल हो गए बीजेपी में आ गए, सीएम बन गए और दस साल तक ईडी को जा तक नहीं क्यों उनसे बुला के एक बार पूछना भी था एक महाराष्ट्र के एक लीडर थे जिनका एयरक्राफ्ट का जो घोटाला था एयर इंडिया का उसे परचेज करने का वो भी जब बीजेपी में आ गए, तो उनसे कोई सवाल नहीं पूछा गया सो आज सबसे बड़ा सवाल देश के लोगों का यही है कि जो हम मैंडेट भी प्रदेश में दे रहे हैं वो मैंडेट भी इनकी तरफ जा रहा है सो सभापति जी आज ये सवाल नहीं कि इलेक्शन से हम अपनी सरकारें चुनते हैं इलेक्शन तो पाकिस्तान में भी हो रहा है इलेक्शन तो नेपाल में भी हो रहा है लेकिन वहां पर जो सिस्टम बन गया वो इसलिए बना क्योंकि वहां के देश के लोगों का वहां के जो इंस्टीट्यूशन है उनमें से भरोसा उठ गया तो आज जरूरत है कि हमारे जो इंस्टीट्यूशन है जो हमारा इलेक्शन कमीशन है उस पे देश के लोगों का विश्वास खत्म हो रहा है वो विश्वास जो बनना चाहिए नहीं हम भी उन देशों की तरफ है जो बढ़ रहे हैं और सिर्फ यहीं तक नहीं क्योंकि पीछे दिल्ली की इलेक्शन थी चलो कहीं तो आपने जोड़ तोड़ करके सरकार बना ली ईडी से सीबीआई से एसआईआर तो उसके बाद में आया आप देखिए मैं आपको डाटा बता रहा हूं इस सदन में कि दिल्ली में 2020 में जो टोटल नंबर ऑफ वोटर्स थे वो एक करोड़ छियालीस लाख बानवे हजार एक सौ छत्तीस और 2024 में एक करोड़ सैतालीस लाख अठारह हजार एक सौ उन्नीस आप देखिए साढ़े चार साल में बीस से लेकर दो हजार चौबीस की लोकसभा इलेक्शन तक केवल पच्चीस हजार वोट बढ़े और आप देखिए कि उसके मात्र 6 महीने में तकरीबन आठ लाख वोट दिल्ली में बढ़ गए सर छह महीने में आठ लाख से दो मिनट 6 महीने में आठ लाख और साढ़े चार साल में पच्चीस हजार और सर दिल्ली में कम से कम चालीस ऐसी विधानसभा की सीट थी जहां जो मार्जिन है जितने वोट नई दिल्ली में बनाए गए उससे कम मार्जिन से आम आदमी पार्टी हारी सर नई दिल्ली में वोट सिर्फ बढ़ाए नहीं नई दिल्ली में चालीस हजार वोट काटे गए जहां सिर्फ वोट से हारे और उसके बाद सर अभी दुबे जी एक मिनट सर बिहार की बात कर रहे थे मैं आ रहा हूं सर बिहार में पैंसठ लाख वोट काटे गए उन्होंने ठीक है पांच साल सीट बना दी है जी वहां पर जेडीयू जीत गई वहां पर कांग्रेस जीत गई लेकिन सर डेढ़ सौ से ऊपर सीट है यहाँ पर जो जीत आर का मार्जिन है जितने वोट वहां विधानसभा से काटे गए उससे कम का मार्जिन है सो सर मेरा यही कंक्लूड करिए बेनती है सरकार से के देश जो मैंने पहले कहा कि इतने सालों से लोगों का विश्वास बना है वो विश्वास डेमोक्रेसी में खत्म मत कीजिए हमारे जो सर एक मिनट सर लास्ट में क्योंकि आज अगर हम इलेक्शन कमिश्नर से पूछते हैं ना मतलब इतने बेहुदा जवाब वो कह रहे हैं कि जी हम वीडियो तक नहीं दे सकते अखे जी, देश की बहु बेटियों की आबरू की उन्हें चिंता है तो सर यहां भी कैमरे खत्म कर दीजिए ना एक बिल्ले कहीं कैमरा लगेगा नहीं आज कहीं कैमरा कहीं दुकान पे मुकान पे कहीं नहीं लगा यहां भी लगा है ये कैसा जवाब है और दूसरा हम के जी, मशीन रेडेबल हम डाटा नहीं दे सकते आज इस युग में जब हम यहां से कोई ट्रांजेक्शन कर सकते हैं टिकट बुक कर सकते हैं क्या इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया कोई ऐसी ऐप नहीं डेवलप कर सकता कि किसका वोट काटा जा रहा है किसका बन रहा है अपनी वो वोटर आई डी डाल के चेक कर सके तो सर सिर्फ और सिर्फ आज जो देश में चल रहा है सर, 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 लास्ट सर कंक्लूड कर रहा हूँ डॉक्टर कंक्लूड कर रहा हूँ तीस सेकंड तीस मेरे सरकार से ये विनती है कि आज जो हम कर रहे हैं कल को ना आप रहेंगे ना हम रहेंगे लेकिन इतिहास में याद रखा जाएगा कि जो आज बीजेपी की सरकार देश के लोकतंत्र को नुकसान पहुंचाने के लिए कर रही है अभी भी मौका है कि हम समले और इस देश जैसे मजबूती से चल रहा है इसे चलने दे